नमस्कार, मैं हूँ संजय शर्मा। मुझे लग रहा था कि ये काम तो एक दिन करना ही करना है सरकार को और वो कर डाला। आज सुबह मैं उठा तो यूट्यूब से एक मेल आया, उसपे लिखा था कि भारत सरकार ने कहा है कि आपका चैनल नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा है, इसलिए आपका चैनल ब्लॉक कर दिया जाता है। मैं हैरान हुआ, मैंने यूट्यूब को मेल करके पूछा है कि कौन-सा वीडियो ऐसा है जो भारत सरकार को लगा कि वो नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा है। मैंने ट्वीट पे लिखा भी, एक्स पे लिखा भी कि जितना पूरी सरकार और मोदी जी देश को प्यार करते हैं, उससे कहीं ज़्यादा मैं देश को प्यार करता हूँ। उनको थोड़ा समय लगेगा, मुझे देश के लिए जान देने में 1 मिनट का भी समय नहीं लगेगा। क्योंकि हम जहाँ रहते हैं, जो हमारी मातृभूमि है, वो हमारे लिए पहले है। लेकिन सवाल पूछना भी क्या हम देश हित के खिलाफ है? क्या ये पूछना कि पहलगाँव में सिक्योरिटी क्यों नहीं थी, ये पूछना क्या देश हित के खिलाफ है? मोदी जी देश नहीं हैं, ये मैं मानता हूँ। और लोकतंत्र तभी ज़िंदा रहता है, जब सवाल पूछने की आज़ादी होती है। अगर सरकार सोचती है वो हमें डरा लेगी, धमका लेगी, चैनल बंद करके एफआईआर करा के, तो कम से कम हम लोग डरने वाले नहीं हैं, क्योंकि आप हमारे साथ बहुजन संवाद में आपका स्वागत है। बहुजन संवाद में आज हम बात करेंगे यूट्यूबर्स के ऊपर जो अचानक हमला कर दिया है मोदी सरकार ने, उसको लेकर के। यूट्यूबर्स खामोश, नहीं तो जेल जाने के लिए तैयार हो जाओ। ये आज का मूल विषय है। आपको मालूम है कि लोक गायिका अ, नेहा राठौर को जो है, उन्होंने पहलगाम को लेकर के जो गाना गाया, उसको लेकर के उनके ऊपर एफआईआर हुई है। डॉक्टर मेडुसा जो कि लखनऊ के अंदर सहायक प्रोफेसर हैं, व्यंग्यकार हैं, उनके ऊपर भी एफआईआर की गई है। और इस समय कई महीनों से, पिछले 1 साल से, शायद उससे ज्यादा से, जो सोशल मीडिया के ऊपर चैनल्स का रेटिंग होते हैं, उसके अंदर नंबर 1 के ऊपर जो चल रहा था संजय शर्मा का जो यूट्यूब चैनल 4 पीएम, उसके ऊपर भी कार्रवाई की गई है। मूल तौर पर जो 4 पीएम है, उसे बंद करने की कार्रवाई हुई है। राज्यों वाला कुछ शायद चैनल भी चालू हैं। तो आज हम इसी सब के ऊपर बातचीत करेंगे कि अचानक पहलगाम के अंदर हमला करना था, पीओके के ऊपर कब्जा करने का जो है, जो दावा करते चले आ रहे थे, तो वो मिसाइल जो है, वो पीओके की तरफ या पाकिस्तान की तरफ जाते-जाते, जो उनका जनरल है उसकी तरफ जाते-जाते ये कैसे मुड़ गई कि वो यहाँ के जो यूट्यूबर्स हैं या जो लोग अपना तमाम किस्म के जो है सोशल मीडिया के ऊपर जो सक्रिय लोग हैं, क्यों उनको टारगेट बनाने का काम किया। हालांकि ये काम नया नहीं है। जब से मोदी सरकार आई है, वो लोगों को टारगेट करती रही है। हमें मालूम है कि 5 साल से ज्यादा से उमर खालिद अभी जेल के अंदर है। हमें मालूम है कि तमाम सारे लोगों को दिल्ली दंगों में फर्जी तौर पे फंसा करके, या भीमा कोरेगांव की हिंसा में फर्जी तौर पर फंसा करके उनको जेल भेजने का काम किया गया है। लेकिन 4 पीएम चैनल को बंद कर देना, या नेहा राठौर जैसी पॉपुलर लोक गीतकार को, या डॉक्टर मेदुसा जो कि सीधे-सीधे उस तरीके से पॉलिटिकल पार्टी की कोई नेता नहीं है, उनके ऊपर कार्रवाई करना, एक डर का वातावरण वो पैदा करना चाहते हैं। मैं जो है उमाकांत अखेरा जी से, क्योंकि वो सीधे-सीधे आप जुड़े हुए हैं, जो प्रेस के जो यूनियंस हैं, मैं ये जानना चाहूंगा कि वो क्या कर रहे हैं। इसके अंदर प्रेस क्लब ऑफ इंडिया से लेकर के, और जो एडिटर्स गिल्ड है, और जो भी कुछ हैं, तमाम सारे संगठन हैं पत्रकारों के। अभी आपको किसी तरीके की प्रतिक्रिया उनकी मिली है क्या? या आपको क्या लगता है कि किस तरीके की प्रतिक्रिया होनी चाहिए? और क्या आपको लगता है कि इस तरीके का ये जो हमला है, इसका जो है सामूहिक जो है मुकाबला करने की कोई तैयारी हो रही है क्या? जी, उमाकांत जी। नहीं, बहुत एक तो धन्यवाद, आप लोगों ने ये टॉपिक रखा जिसमें मीडिया की जो स्वतंत्रता है, आजादी है, फ्रीडम है, अभिव्यक्ति की आजादी को जो खतरा पैदा हुआ है, मुझे लग रहा है कि वो खतरा पहले से कहीं भयावह है। एक तो फिजिकली डर है लोगों को कि उस पर फिजिकली हमला किया जा सकता है। बड़े पैमाने पर पत्रकार राज्यों में मारे जा रहे हैं, उनको धमकियां मिल रही हैं और मारे गए हैं। यूपी में मारे गए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, अभी 1-2 महीने के अंदर ही कई घटनाएं हुई हैं। तो अभी जो ताजा घटनाक्रम है कि आप पहलगाम की घटना पर आपसे जो सवाल पूछे गए कि आप की जो जिम्मेदारी है, जनता ने आपको वोट दिया है, आपकी पार्टी भले ही अल्पमत में है, लेकिन एक
सरकार का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ढांचा है, वो आपके कंट्रोल में है। पहले आप ये कहते थे कि जम्मू कश्मीर में क्योंकि आतंकवादी है तो उनकी आतंकवादियों का सप्लाई लाइन बंद करने के लिए नोटबंदी कर दी आपने। नोटबंद क्यों कर रहे हैं आप? तो कहा कि देखिए आतंकवादियों के पास बहुत पैसा है और वो पैसा लेकर के आतंक फैलाते हैं और पैसा दे करके लोगों को मरवाते हैं। वो कहानी खत्म हो गई। 8 साल हो गए नोटबंदी किए हुए। मुझे लग रहा है कि आतंकवाद पहले की तुलना में कहीं ज्यादा बढ़ा। पहली बात तो ये। दूसरी बात यह है कि आप अपनी खामियों को जब छिपाते हैं, उसको कवर अप करते हैं, तो आपके सामने सबसे बड़ा कांटा जो आपको दिखाई पड़ता है वो पत्रकार, स्वतंत्र पत्रकार। पत्रकार तो भारत में जब हम जर्नलिज्म शुरू की तो लोग कहते हैं मुख्य धारा, मुख्य धारा। मुख्य धारा का मतलब जो राष्ट्रीय दिल्ली से छपने वाले बड़े बड़े अखबार हैं, थापर के, जैन के, बिरलास के, वो मुख्य धारा के अखबार गिने जाते थे। और बाकी जो छोटे मोटे अखबार आपके मुल्तई में निकल रहे हो, देखो उनका ये कोई अखबार है, ये तो लोकल अखबार है, इसका कोई वैल्यू थोड़ी है। अब क्योंकि इनके सामने जो चैलेंज आ गया है कि जो मुख्य धारा जो प्रैक्टिकल में क्या हुआ, व्यावहारिक तौर पर मुख्य धारा के अखबार, मुख्य धारा का जो मीडिया है वो सोशल मीडिया मुख्य धारा का मीडिया हो गया है। और जो सरकार का समर्थक मुख्य धारा का मीडिया है उसको लोगों ने पढ़ना बंद कर दिया है, उस टीवी को लोगों ने देखना बंद कर दिया है। और इतना प्रभावशाली सोशल मीडिया, यूट्यूब चैनल हो गए हैं कि सरकार की इसमें हवा खिसक रही है। तो उनको लगता है कि भाई ये जो बाढ़ आ रही है और ये जो आवाजें उठ रही है, जो निर्भीक और स्वतंत्र आवाजें उठ रही है, ये तो मुख्य धारा का मीडिया बन चुका है। तो इसकी आवाज कैसे बंद करेंगे? यहाँ तो लाला है नहीं, लाला जी है नहीं कि उन्होंने, लाला जी का अखबार निकलता है, मालिक को बुलाइए और कहा कि ये खबर छापी है जो पीएम हाउस से होता है, कोई जोशी जी है, रेड ड्यूटी का धंधा ही है कि अखबार के चैनलों को फोन करना और कहना कि भाई इनसे हटा दो। अभी कश्मीर के पत्रकार ने, जब वहां के अशरफ बाणी ने, जब आज तक में चैनल का मैं नाम ले लेता हूं मैं, उसने हालात बताने की कोशिश की तो एंकर को फटाफट बता दिया गया कि इनकी आवाज तो कम से कम म्यूजिक चला दिया और वो बेचारे अशरफ बाणी अपनी बात पूरी बोल नहीं पाए और उनको अपने चैनल का स्टाफ को रोक दिया। तो आप एक एग्जाम्पल है ये। तो जब आप अपने रेगुलर चैनल के स्टाफर को सत्य बोलने से रोकने के लिए आप इंडिया टुडे ग्रुप के, आज तक ग्रुप के को रोक दिया गया है, तो ये यूट्यूब चैनल किस खेत की मूली है? तो यूट्यूब चैनल और मीडिया, ये सरकार पूरी तरह मीडिया विरोधी सरकार है। और ये जो दिल्ली में चल रहा है पिछले 10-11 साल से, ये बेसिकली गुजरात मॉड्यूल है। वो कैसे पता मेरे को? गुजरात के कई पत्रकार, जब ये सज्जन गुजरात गए तो गुजरात में मुख्यमंत्री बन गए, तो इन्होंने टारगेट करना शुरू किया कि गुजरात दंगों में किसने सच छापना शुरू किया, गुजरात दंगों को एक्सपोज किस पत्रकार ने शुरू किया। तो वो सब पत्रकार आते थे, तब तो मैं कहीं, हम तो डेली यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट में मैं सेक्रेटरी था, तो हमारे पास वो लोग आते थे कि ऐसा हो रहा है, ये से हो रहा, तो कहानी सुनाते थे कि साहब हमारा 40-40 साल से पत्रकार है, कई पत्रकार उसमें दिवंगत भी हो गए हैं, वो हमारे पास आए कि हमारा तो एक्रेडिटेशन कैंसिल कर दिया, हमारे तो विधानसभा में का भी एक्रेडिटेशन कैंसिल कर दिया, राज्य सूचना का भी एक्रेडिटेशन कैंसिल कर दिया। तो हम तो एक किस्म से राज्य बदल कर दिए गए। हमने कहा क्यों करे? जब छापते थे, सब छापते थे और इनको पसंद नहीं है। तो ये ट्रेनिंग बेसिकली, ये गुजरात मॉडल जो है ये मीडिया में दिल्ली में शिफ्ट हो गया है। मैं आपको बता दूं कि इन्होंने ये हर चीज में क्या करते हैं, ये नीलम जी, ये एक बहाना तलाशते हैं। जैसे इन्होंने कोविड में क्या बहाना तलाशा कि पार्लियामेंट में पत्रकारों की एंट्री बंद करनी। अच्छा, मैं तो फरवरी 2020 में, जब 22 फरवरी से तो ये कोविड लग गया मार्च से, लेकिन जब बजट सेशन शुरू हुआ तो मैं भी पार्लियामेंट गया। तो जब कोविड लग गया, इम्प्लीमेंट हो गया, तो उसके बाद जो सेशन हुआ तो उन्होंने कहा नहीं, आपको हमने थोड़ा रिस्ट्रिक्शन कर दिया क्योंकि लोगों की लाइफ खतरे में। मैंने कहा बहुत बड़ी चिंता है भाई आपको, लोगों की, पत्रकारों की लाइफ को बचाने की बड़ी चिंता है, तो आपका धन्यवाद करते हैं कि आप इतनी चिंता में है कि आपने पत्रकारों का इतना ध्यान रखकर वो थोड़ा रिस्ट्रिक्शन कर दिया। एक अखबार से एक ही आदमी जाएगा, बल्कि कई बार तो क्या था, कोई भी नहीं जाता था क्योंकि जान सबको प्यारी थी, क्योंकि ये स्प्रेड हो रहा था, कोविड को स्प्रेड हो रहा था, तो लोग कोई परवाह नहीं की। आज की तारीख में मैं आपको बता दूं, हम 2025 में 3 महीने बीत गए हैं, 4 महीने बीत गए हैं, अभी भी कोविड प्रोटोकॉल भारत की संसद में लागू है आज की तारीख में। और जो रेस्ट्रिक्शन कोविड के टाइम पे लगाए थे वो रेस्ट्रिक्शन आज लागू। तो
हालत ये है कि ये मीडिया को सबसे ज्यादा खतरा है, इनको मीडिया से ये अपनी छाया देख के भी डरते हैं। और क्योंकि ये बिल्डिंग बना रहे थे वहां पर, ये जो पार्लियामेंट की जो नई संसद भवन है, नया बिल्डिंग बन रही थी, तो इनको लगा कि कोई पत्रकार आएंगे या वो सुपरवाइजर तक पूछेंगे क्या मेटेरियल यूज हो रहा है, क्या यूज हो रहा है, तो पत्रकारों को ही बता रहे। तो सवाल यह है कि इनका एक ही काम है कि लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में जो सूचनाएं हैं, जो अखबार है, जो मीडिया है, वो लोकतंत्र की सप्लाई लाइन होती है, सांस वहीं से लेता है। और सप्लाई लाइन को बंद कर देंगे आप तो लोकतंत्र, इंसान की गले को दबा देंगे आप तो इंसान तो मर जाएगा। तो ऐसे ही लोकतंत्र में अगर सूचनाओं को, अखबारों को, मीडिया को, संवाद को अगर आप खत्म करेंगे तो मुझे लग रहा है कि ये जो यूट्यूब चैनल है, इनको दबाने की जो कोशिश हो रही है, ये इसी एक एक्सटेंशन है। ये बहाना ढूंढते हैं, अभी इन्होंने पहलगाम बहाना ढूंढ लिया, बजाय अपनी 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 कैफियत पता करने के या अपनी सफाई देने के कि शिवराज पाटिल का महाराष्ट्र में, मुंबई में, तो आप इस्तीफा दीजिए क्योंकि आप जिम्मेदार हैं। वो वह यूनियन टेरिटरी है, कहां पर, जम्मू कश्मीर में। यूनियन टेरिटरी का मतलब होम मिनिस्ट्री, और होम मिनिस्ट्री का मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर, वो सारे थाने कंट्रोल कर रहा। तो सिक्योरिटी जो लेफ्ट हुआ उसके सवालों का जवाब दीजिए आप। देखिए देश तो निपट लेगा, देश को सबसे निपट लेगा, डिप्टी रहा 75 साल से, लेकिन आप तो देश से पीछा छुड़ाइए, आप तो इस्तीफा दीजिए। तो आप अगर आप सवाल कोई पूछता है तो सब उसके पीछे पड़ जाते। ये बहुत मुझे लगता है चिंता की बात है, लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा खतरा यही है। जी बिल्कुल, आपने लोकतंत्र के ऊपर ही ये हमला है, यूट्यूबर्स के ऊपर जो पूरा हमला है और पूरी स्वतंत्र अभिव्यक्ति का जो अधिकार है संविधान द्वारा प्रदत्त, उसके ऊपर ये हमला है। कि सवाल जो करेगा उसको बंद कर देंगे। अब तो कितने चैनल बंद करेंगे, कितने यूट्यूबर्स को बंद करेंगे? तो आपको क्या लगता है कि जो ये बंद किया जा रहा है इसका असर पड़ेगा क्या? लोग डरने वाले हैं क्या? लोगों का कंटेंट बदल जाएगा क्या? लोगों का जो सवाल है वो क्या खत्म हो जाएंगे, कम हो जाएंगे? डॉक्टर सलीम खान। शुक्रिया डॉक्टर साहब। असल में इस सवाल का जवाब तो नेहा सिंह के 3 जो मैसेजेस आए और 3 वीडियोस आए उसके अंदर छुपा है। नेहा सिंह का जो पहला वीडियो था उसमें उनकी जबान जितनी तीखी थी उससे ज्यादा तीखी जबान जो है दूसरे में थी, और तीसरे में तो उसने जो है वो पूरी तरह से उन पर हमलावर हो गई। यानी उसने जो है ये दूसरे में कहा कि यह आदमी जो है वो बिहार में उसी तरह से वोट मांगेगा जैसे कि पुलवामा में मांग रहा था, और बाद में ये कहा कि भाई मेरे खानदान से जितने लोग हैं, 14 लोग फौज में हैं, आप अपने सारे मंत्रियों का बता दो उनमें से कितने बच्चे हैं। तो वो जो उनकी जबान में जो तेजी आई है वो ये बता रही है कि लोग डरते नहीं है बल्कि लोगों के दिल से इनका डर निकल जाता है। मैं ये कहना चाहता हूं कि आप एक ट्रेंड देखिए कि ये जो 3 पाबंदियां लगी हैं वो तीनों के तीनों उत्तर प्रदेश में। नेहा सिंह के खिलाफ एफआईआर दाखिल होती है लखनऊ। मेडोसा, जो डॉक्टर मेडोसा है, खतरों की खिलाड़ी की हैसियत से मशहूर है, उसके नोटिस मिलता है लखनऊ में। 4 PM जो है वो बंद होता है लखनऊ का। हालांकि आप ये देखें कि पूरे देश में सवाल किए जा रहे हैं, लेकिन पूरे देश में नोटिस नहीं दिया जा रहा, पूरे देश में एफआईआर नहीं दाखिल हो रही। इसका कारण ये है कि जो जितना डरा हुआ है, आज की तारीख में सबसे ज्यादा डरा हुआ अगर कोई है तो वो हमारे प्रधानमंत्री मोदी है। इसीलिए उन्होंने कल जो है वो सब कुछ हवाले कर दिया फौज के कि भाई हमने फ्री हैंड दे दिया, अब आप जो भी करो, अब हम जो है वो सिर्फ तमाशा देखें। उसके बाद शाह साहब है, उनकी जबान बंद है, और तीसरे नंबर पे योगी साहब है जो कि जो है वो एक के बाद एक आवाज को कुचलने की कोशिश कर रहे हैं। चौथे नंबर का आदमी जो है वो हेमंत बिस्वा शर्मा है। उसने मीडिया वालों के खिलाफ तो नहीं, लेकिन उसने 30 लोगों को गिरफ्तार कर दिया, उसके अंदर एक एमएलए भी है। तो मसला सिर्फ मीडिया का नहीं है, बल्कि जो लोग राजनीति में हैं और जो लोग दूसरे सामाजिक कार्य उसमें हैं, और वो ये कह रहा है कि भाई हम जो है वो आगे भी इसको करेंगे। तो हो ये रहा है कि जो सवाल आपने शुरू में किया था कि मिसाइल का वो बदल गया डायरेक्शन, शिकार करने के लिए आए थे तो शिकार हो गए। अब ये ताजा खबर है कि इन्होंने 50 जो टूरिस्ट सेंटर है वो बंद कर दिए, यानी 5.5 साल, तकरीबन 6 साल होने वाले 370 को खत्म हुए। तो 370 को खत्म होने से पहले जो परिस्थिति थी, जहां जहां लोग जाते थे, घूमते थे, फिरते थे, आज आप जो है वो 370 खत्म होने के 6 साल बाद आप उनको बंद कर रहे हैं। इसका मतलब आपका जो ये दावा था कि हमने सब कुछ नॉर्मलाइज कर दिया है,
वो खत्म हो गया। जी और ये जो मेडोसा ने जो सवाल किया था वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा था कि पहलगाम में जो कुछ हुआ, नाम पूछ करके मारा गया, धर्म पूछ के मारा गया, वो आतंकवाद है। लेकिन धर्म पूछ के मॉब लिंचिंग भी आतंकवाद है। धर्म पूछ के नौकरी से निकालना भी आतंकवाद है। धर्म पूछ के घर नहीं देना भी आतंकवाद है। और धर्म पूछ के बुलडोजर चलाना भी आतंकवाद है। तो आतंकवाद कोई सिर्फ पहलगाम तक नहीं है, बल्कि अब तो पहलगाम की आग पूरे भारत में फैल गई है। हमारे बंबई जी जैसे जी उसमें जो है वो दादर में आ गई है। तो उन्होंने जो प्रश्न उठाया वो बहुत ही, इनकी आप समझ लीजिए कि इनकी दुखती रग पे उन्होंने हाथ रख दिया और इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। इनको ये लगा कि अगर इसी तरह से लोग सवाल करते रहे तो हमारी कुर्सी जो है वो चली जाएगी। और इसीलिए मोदी जी और योगी जी और शाह जी ये सारे मिलकर जो है वो आवाज दबाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जो है वो ये आवाज दबने वाली नहीं है। और मैं ये जी समझता हूँ कि ये आवाज और प्रबल हो जाएगी। शुक्रिया।